और इस ड्रेनेज सिस्टम की क्षमता इतनी ज्यादा बारिश झेलने की थी ही नहीं। वर्ष 2006 में तैयार किए गए पटना सिटी डेवलपमेंट प्लान के मुताबिक ड्रेनेज की ये सुविधा भी कुछ ही इलाकों में है और इन इलाकों का ड्रेनेज सिस्टम भी अक्सर कूड़ा करकट जमा हो जाने की वजह से जैम हो जाता है, क्योंकि आप तो जानते ही हैं हमारे देश में कूड़ा करकट ऐसे ही फेंक दिया जाता है। ड्रेनेज सिस्टम में तो सबसे ज्यादा वो कूड़ा करकट पाया जाता है और फिर वो वहां जैम हो जाता है, उसको साफ नहीं किया जाता। हाल ही में बिहार सरकार द्वारा किए गए एक सर्वे के मुताबिक पटना की 13% सड़कें ऐसी हैं जहां पानी निकासी की कोई सुविधा है ही नहीं। टाउन प्लानर्स के मुताबिक पटना का ड्रेनेज सिस्टम सिर्फ शहर में प्रतिदिन जमा होने वाले पानी की निकासी के लिए बना है और इसके पास इतनी क्षमता है ही नहीं कि ये बाढ़ और बारिश के पानी को भी बाहर निकाल सके। पटना म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन के मुताबिक शहर में अगर 100 मिलीमीटर बारिश हो तो इस पानी को 24 से 48 घंटों में निकाला जा सकता है, लेकिन पिछले 3 दिनों में पटना में 340 मिलीमीटर बारिश हो चुकी है और यही वजह है कि आज दिन भर बारिश न होने के बावजूद पटना की ज्यादातर सड़कें पानी में डूबी हुई है। भौगोलिक